नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल अभिषेक में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि केरला में आप सभी को पता है कि बहुत ही बाढ़ आए हैं, तो उसके लिए सरकार ने लोगों से मदद मांगी है। अगर आपको भी मदद करना है तो आप पेटीएम की सहायता से मदद कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने पेटीएम को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपके पास जो भी हो 10, 20, 30, 40, 50, 1000 जितने भी रुपए हो, आपको जितना दान करना हो आप सरकार के फंड में दान कर सकते हैं। तो पेटीएम ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ एक आइकन बना हुआ आ रहा है, डोनेट केरला फ्लड्स। तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। पूरे देश से मदद जा रही है केरला को, क्योंकि यहाँ बहुत ही हालात बद से बदतर हो चुके हैं। इसीलिए सरकार ने डोनेशन के लिए लोगों से मदद मांगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं लिखा गया है डोनेट टू केरला सीएम रिलीफ फंड। तो यहाँ अपना नाम डाल दीजिए। तो हम डाल देते हैं टेक्निकल अभिषेक रजक यूट्यूब फैमिली डालने के बाद आप यहाँ अमाउंट आपको जितना भी देना हो, तो इस समय मेरे वैलेट में 20 रुपये, तो मैं 20 रुपये डोनेट कर रहा हूँ। तो 20 रुपये डालने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं लिखा गया प्रोसीड टू पे। तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। याद रहे, आप जब इस पर पे करेंगे तो आपके अकाउंट में पैसा होना चाहिए। तो अब वेट करते हैं हम पे होने का। और आप देख सकते हैं यहाँ दिखा रहा है 20 रुपये डोनेटन सक्सेसफुल केरला डिस्ट्रिक्ट रिलीफ फंड। तो इसको मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। और इस तरीके से आप केरला में पैसे डोनेट कर सकते हैं बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको भी डोनेट करना हो तो आप इस तरीके से डोनेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन दिख रहा है, उसे दबाकर, और साथ में घंटी को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आप यहाँ देख सकते हैं मेरे पास मैसेज भी आ चुका है, योर रिक्वेस्ट डोनेशन टू 20 रुपया केरला सीएम डिस्ट्रेस रिलीफ फंड ऑन 19 अगस्त 2018 हैज़ बीन सक्सेसफुल प्रोसेड, थैंक यू।